Welcome to all. This is Astha Tripathi and you are watching our channel that is Doctors of Society. So today we are going to discuss about and do some mock test on sociology, which is very important in your examination related to sociology, like UGC, SAT, PGC, MA entrance and other exams as well. So without wasting any time, let's get start our video. सो क्वेश्चन नंबर वन इज, आपको मैं एक रूल बता दूं कि आप इन क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा फर्स्ट, देन जब मैं इसका आंसर दूंगी तो आप इसको क्या कीजिएगा, देखिएगा कि आप सही हैं या गलत. ओके, सो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हु अमंग द फॉलोइंग हैड द व्यू दैट सोसाइटी इज अ मॉरल एंटिटी. ऑप्शन इज ऑगस्ट कॉम्ट, हर्बर्ट स्पेंसर, इमाइल डर्खाइम, मैक्स वेबर. You have a few seconds to answer. So the correct answer will be C, Emile Durkheim. Question number 2. Who introduced the term sociological imagination? Option is Louis Kozer, C. Wright Mills, C. H. Cooley, Max Weber. Sociological imagination, किसने word term introduce किया था? So the correct answer will be C, C.H. Cooley ने. The answer is not C. The answer is B, C. Wright Mills. Okay. Question number 3 is, Robert King Merton is a structuralist, structure functionalist, conflict perspective या फिर interactionist. Robert King Merton किस perspective से आते हैं या फिर किस चीज़ के वो follower हैं? The correct answer is B, structuralist functionalist. Question number 4 is, a concept having two or more value or categories that can vary and be measured is known as. एक ऐसा concept जिसमें two or more values होते हैं जो कि vary कर सकते हैं, उनको हम measure भी कर सकते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं? Definition, concepts, proposition या फिर variable. And the correct answer is D, variable, because ये vary करते हैं. Question number 5, इसमें आपको बताना है, what are the manifest function? Unrecognized and intended consequences of a social action, या फिर recognized and unintended consequences social actions, या फिर A and B both, या फिर D, recognized and intended consequences of a social action. Manifest function क्या होते हैं? So the correct answer will be D. Manifest function is recognized and intended both. Question number 6 is, Kula exchange is associated with. Option is Andaman Island, Trobian Island, Azante tribe or Pacific Island. So the correct answer is Trobian Island. Question number 7. Who gave the concept of hegemony? ऑप्शन नंबर 1 एंटोनियो ग्रामसी, मैनुअल कैस्टल्स, सी बोथ या फिर डी नन ऑफ द अबव. हेजेमनी का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? सो द करेक्ट आंसर इज एंटोनियो ग्रामसी. क्वेश्चन नंबर 8 इज, लिटिल एंड ग्रेट ट्रेडिशंस एसोसिएटेड विथ. मैकी मेरियट, रॉबर्ट रेडफील्ड, जीएस घूरे, एस सी दुबे. The correct answer is Robert Redfield, B. Question number 9 है, जिसमें आपको match the following करने हैं. M.N. Srinivas की कौन सी book, यहाँ पे books names हैं and here is a thinker. M.N. Srinivas, G.S. Khure, S.C. Dubey, B.R. Chauhan. आप जल्दी से इसे खुद से पहले match कीजिए. So, चलिए अब हम इसे match करते हैं. एम एन श्रीनिवास की बुक है मॉडर्न चेंजेस इन इंडिया, जी एस घूरे की है स्केड्यूल ट्राइब्स, एस सी दुबे की हो जाएगी इंडियाज विलेज एंड बी आर चौहान की हो जाएगी राजस्थान विलेज. गॉट इट. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हुज नेम इज एसोसिएटेड विद
द कॉन्सेप्ट ऑफ आई एंड मी. ऑप्शन इज हर्बर्ट ब्लूमर, जी एच मीड, सी बोथ या फिर डी नन ऑफ द अबव. आई एंड मी का कॉन्सेप्ट पूछा है एंड द राइट आंसर इज बी जी एच मीड. क्वेश्चन नंबर 11. हु कॉइन्ड द टर्म सिंबॉलिक इंटरैक्शन. ऑप्शन इज मीड, जॉर्ज जिमल, गॉफमैन या फिर नन ऑफ द अबव. एंड द करेक्ट आंसर इज नन ऑफ द अबव बिकॉज सिंबॉलिक इंटरैक्शन टर्म इज गिवन बाय हर्बर्ट ब्लूमर. नेक्स्ट क्वेश्चन इज हूज सोशियोलॉजिस्ट इज एसोसिएट विद द स्टिग्मा. मीड, गॉफमैन, हर्नॉल्ड गारफिंगल या फिर नन ऑफ द अबव. एंड द करेक्ट आंसर इज गॉफमैन बी. क्वेश्चन नंबर 13. सोशल इंस्टीट्यूशन इज मैरिज, फैमिली, बोथ, डी नीदर ए नॉर बी. एंड द आंसर इज सी, मैरिज एंड फैमिली बोथ आर अ सोशल इंस्टीट्यूशंस. क्वेश्चन नंबर 14 इज हु इज द मदर ऑफ सोशियोलॉजी. ऑगस्ट कॉम, हैरियट मार्टिनियो, इरावती कारवे या फिर नन ऑफ द अबव. मदर ऑफ सोशियोलॉजी एंड द करेक्ट आंसर इज बी. क्वेश्चन नंबर 15 इज सोशलाइजेशन इज सिमिलर टू एसोसिएशन, एनकल्चुरेशन, एसिमिलेशन या फिर इंटीग्रेशन. जो सोशलाइजेशन होता है ये किसके सिमिलर होता है. एंड द करेक्ट आंसर इज एनकल्चुरेशन. क्वेश्चन नंबर 16 इज द टर्म स्टेटस एंड रोल इज गिवन बाय रॉल्फ लिंटन, लैंडमैन, रुडोल्फ या फिर ऑल ऑफ द अबव. एंड द करेक्ट आंसर इज ए, रॉल्फ लिंटन. क्वेश्चन नंबर 17 इज द बुक सोशल एंथ्रोपोलॉजी इज रिटन बाय आर ब्राउन, मेलिनोवस्की, मजुमदार एंड मदान या फिर डी ए एंड बी बोथ. एंड द करेक्ट आंसर इज मजुमदार एंड मदान. क्वेश्चन नंबर 18 इज अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस सेक्स रेशियो इज 980, 940, 990 या फिर 960. What is the correct answer? And the correct answer is B, 940. Question number 19 is Rules of Sociological Methods is written by. Option is Max Weber, Anthony Giddings, Emile Durkheim ya fir Karl Marx. And the correct answer is Emile Durkheim. Remember one thing, agar yahan par new hota to ye book ho jati Anthony Giddings ki. So, don't be confused, okay? And the last question is, Social Network is written by, ये भी एक book है, Manuel Castle, John Scott, Miss Michael Foucault, ये फिर Mannheim. Social Network. And the correct answer is John Scott. Manuel Castle is not. So, आज की वीडियो में आपके लिए मैंने 20 क्वेश्चंस रखे थे. प्लीज़ डू कमेंट कि आपका स्कोर कितना हुआ 20 में से आपके. हाउ मच यू स्कोर 20 में से आपके कितने मार्क्स आए. एंड इफ़ यू लाइक दिस वीडियो टू लाइक एंड सब्सक्राइब आवर चैनल.